तो आप सभी देख रहे हैं कि ये कटहल को मैंने फ्राई कर लिया है तेल में, और इधर ये मेरा मसाला पक चुका है अच्छे तरह से। सारे मसाले मैंने गरम मसाला मस्त पका रही हूँ। ये तेल छूट जाए फिर इसको मैं कटहल में डाल दूँगी। फिर मैं मसाले में कटहल डालूँगी, फिर उसको थोड़ी देर तक फ्राई करूँगी मसालों के साथ। फिर उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के इसको मैं पकाऊँगी।